क्या वाकई हिचकी आने का मतलब है कि आपको कोई याद कर रहा है? नहीं, ये आपके शरीर का सिर्फ एक सिस्टम एरर है। असल में हमारे फेफड़े के नीचे एक मांसपेशी होती है जिसे हम डायफ्राम कहते हैं। जब आप बहुत जल्दी खाना खाते हैं या मसालेदार भोजन लेते हैं तो नर्वस होते हैं या डायफ्राम अचानक से ऐंठ जाता है। इस ऐंठन की वजह से हवा अचानक अंदर जाती है और आपकी ओकल काइंड्स झटके से बंद हो जाती हैं। इसी झटके से वह हिचकी वाली आवाज निकलती है जिसे हम हिचकी कहते हैं। अगली बार आपको कोई कहे कोई याद कर रहा है तो ये साइंस बता देना। और इस वीडियोस के लिए लाइक सब्सक्राइब कर लेना।